एक दोपहर खंजीर के बाड़े में एक जंगली भेड़िया अचानक एक पगलेट पर हमला कर देता है। भेड़िया उसे उठाकर ले जाना चाहता था ताकि उसे खा सके, लेकिन उससे पहले कि भेड़िया पगलेट को ले जा पाता, बाड़े का खौफनाक मुहाफिज एक डोबरमैन कुत्ता फौरन उस पर हमला कर देता है। ज्यादा देर नहीं लगती और डोबरमैन जंगली भेड़िए को शिकस्त दे देता है। आखिर में उस खौफनाक और ताकतवर मुहाफिज डोबरमैन को कोई भी शिकस्त नहीं दे सकता था। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब माई YouTube चैनल।